आजकल इंटरनेट पर इस तरह की कई सारी वीडियो वायरल हो रही है जिसमें एक बंदा नारियल के फूल में कुछ इस तरह से कट लगाता है और उसके अंदर से 3-4 बाल्टी पानी निकलने लगता है। लेकिन क्या सच में ऐसा हो सकता है? असल में नारियल के फूल से लिक्विड तो निकलता है जिसे कोकोनट सैप कहते हैं और इसकी डिमांड भी काफी ज्यादा है, लेकिन जिस तरह से इस वीडियो में दिखाया जा रहा है ये इस तरह से बिल्कुल भी नहीं निकलता है। क्योंकि जब भी किसान नारियल के फूल पर कट लगाते हैं तो उसके नीचे एक छोटी सी बाल्टी लगा देते हैं जिसमें बूंद बूंद करके लिक्विड इकट्ठा होता रहता है और कई बार तो कई दिन लग जाते हैं, लेकिन बस थोड़ा सा ही लिक्विड मिल पाता है।